शिक्षकांसह विद्यार्थ्यांचे आदर्श प्राचार्य विनुस पटेल यांच्या निवृत्ती से सेवा पृथ्वी सोहळा थाटात संपन्न राजकीयांसह शिक्षक रुंद व अनेकांनी केला सत्कार व भावी वाटचाली शुभेच्छांचा केला वर्षाव धुळे येथील आयशानगरातील रहिवासी तथा मोहम्मद याबाई उर्दू हायस्कूल व ज्युनियर कॉलेजचे प्राचार्य युनूज बशीर पटेल आपल्या एक एकतीस वर्ष वर असे आपले सेवा बजावून तसेच समाजकार्यात ठसा म्हणते ते काही दिवसांपूर्वी सेवानिस्त झाले होते त्यांनी सेवा देत असताना अनेक विद्यार्थी घडवले तसेच शाळेत शिस्तबद्ध व कर्तवध्यक्ष अशी त्यांची ओळख निर्माण होऊन शिक्षकांसह विद्यार्थ्यांचे आदर्श निर्माण केले होते दिनांक च चोवीस ऑगस्ट दोन हजार चोवीस रोजी धुड़े यथी आजी अब्बास हॉल ये सहवापूर्ति सोहया आयोजन कर सत्कारार्थी समस्त पटेल देशमुख देशपांडे दे, परिवार सह राजकीय समाज सेवक शिक्षक वृंदसह शेकों सत्कार के तसे पुढ़ी भावी वटश वाटचाल शुभच्छांद वर्षाव कर पटेल निवृत्त सेवापूर्ति सोह थाटा संपन्न आला तसेच प्रसंगी आयुष्या पहली इनिंग पूर्णतर स्थापना दुसर इनिंग सुरुआत समाज कार्या जोमाने भाग दयावा अभी अपेक्षा ही अनेक व्यक्त के ले। सदर कार्यक्रम प्रमुख पाने धुड़े एम आई एम चे लोकप्रिय आमदार फारूक शाह तसेज राकाश शरदपागा के संदीप दादा बेड़से फिरोजलाल रबीक राव साहेब सव्ल अन्सारी जलगावे मजी नगरसेवक इबा पटेल तसेज समे अध्यक्ष राजू वहीद पटेल चिचवाड़े सरपंच रहीम पटेल व इतर मान्यवस्थिति लभले होती तो सर्वप्रथम अन्स पटेल ज्येष्ठ बंधु अरुण पटेल हस्ते सम्मान कर बंधु मजी न नपा किशन सभापति फारूक पटेल अनीस पटेल तसेज भुसाल ज्येष्ठ जे पत्रकार तथा कट्टर व उ बाठा गटा सैनिक तथा भारतीय पत्रकार महासंघा प्रदेश उपाध्यक्ष राजू चौधरी पटेल हनेक समा उपस्थित लोली होती पुलिस खाद्या मुख्य संपादक राजू चौधरी ही उपस्थित होते टीचर जो होता है सिर्फ यूनुस पटेल नहीं यहाँ पर जितने टीचर मौजूद है मैं सबकी नजर ये सर कर रहा हूँ तमाजत में थके मादे को धूप की सक्त में थके मांदे को तेरे साय में ठहर जाने से बल मिलता है और तेरी बख्शिश के जमाने में नहीं कोई मिसाल तुझे पत्थर से जो मारे उसे फल मिलता है आप हजारों के बीच अल्लाह ताला करे आपकी ज़िंदगी खुशहाल गुजरे कि हंसते रहे आप हजारों के बीच में जिस तरह होता चांद सितारों के बीच में हंसते रहे आप हजारों के बीच में जिस तरह खिलते फूल बहारों के बीच में और रोशन रहे आप दुनिया में इस तरह जिस तरह होता है चांद सितारों के बीच में हमारी दुआ रिवायत अल्लाह ताला आपको तक लगे मुझको बोलने का मौका दिया इसलिए मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करूँ आज के इस प्रोग्राम के सत्कार मुरती बच्चे भी है बुजुर्ग भी, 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 भी है हमारे भाग्य भी हैं। है। है। सर एक बात कही टीचर कभी बूढ़ा नहीं होता मैं उसके आगे बोलूंगा कि हिल तो कभी खत्म नहीं होता द्रावा, द्रावा, द्रावा। तुम बूढ़े हो जाएंगे तुम चल जाएंगे क्योंकि किसी शायद ने कहा है कि तुम जीवन में इतना इल्म लेते हो कि जितना समंदर में से एक पेड़ की साई तो इल्म कभी खत्म ही नहीं होता हाँ खत्म हो जाएंगे वैसे राजनेताओं का भी उनका रिटायरमेंट का कोई टाइम ही नहीं सर आपने कहा दूसरी इनकी पहली इनकी खलास हो गई दूसरी इनिंग वो जिम्मेदारी भी खराब हो गई अब इनकी तीसरी इनिंग शुरू हो रही है और वो तीसरी जो है इन्होंने को देना चाहिए क्योंकि ड्यूटी मतलब तो दूसरी ड्यूटी बच्चे घर परिवार अगर तुम्हारे दोनों ड्यूटी खिलाफ हो गया अब तुमको हमारे साथ पे ड्यूटी देना है और सर बराबर है क्योंकि आने वाला जो दौर है थोड़ा सा मैं पीछे लेकर जाऊँगा बिरादरी के ये पहले पटेल देश पांडे जो हमारी बिरादरी थी ये सिर्फ और सिर्फ क्षेत्री यानी खेत पर निर्भर थी साल भर में फसल आएगा तो हम आगे बढ़ेंगे बच्चों के साझा भी करेंगे बच्चों को और पढ़ाएगी लिखाएगी भी लेकिन वक्त बदलते गया हालात बदलते गए आज अलग्रम में पटेल देशमुख देशपांडे बिरादरी में कि हमारे पास से एमडी डॉक्टर भी हैं अच्छे अच्छे जो प्राचार्य एचुकेट टीचर भी है जो यूनिवर्सिटी में आज पढ़ा रहे राजनीति में भी है आमदार हुए बड़े बड़े जैसे सिराज देशमुख हमारे भीड़ से अमदार हुए कदीर बापू हुए बशीर पटेल हुए उसी तरह हमारे आज महाराष्ट्र में कम से कम 30 नगर जो पटेल देशमुख देश पांडे बिरादरी के औरंगाबाद में सतारे में औरपुर में है आज में है इनशाला आने वाले दिनों में हो सकता है दुनिया में भी रहे वैसे है हमारा अमीन पटेल और रही बात गांव लेवल पर का तो कर्म है कि अगर हमारे 2000 घरों में हमारे अगर 100 भी घर है तो कम से कम सरपंच हमारा है और ये पचास साल की परंपरा रह चुकी है तो आज मौका भी है दस्तूर भी है हम रही पटेल का सत्कार नहीं कर पाए तो बिरादरी के माध्यम से उनका भी इंशाल्लाह आज हम सलोफेट को उर्वर भाई का शाल लेकर साल में मंगाया मैंने उनका सत्कार करें आइए आज दो मिनट में इंशाल्लाह मैं अपनी बात खत्म करूंगा मुस्लिम पटेल देखभाल बिरादरी लगाना पड़ता था जब हमारे को पहचान होती थी कि ये मुस्लिम है क्योंकि हमारे जो आठ नाम है कुलकर्णी गिराते दोनों ने बड़े और भी बहुत सारे नाम है तो पहले मुस्लिम लगाना पड़ता था जब पटेल देशमुख देशपाते कुलकर्णी गिराते बड़े ऐसा जब पहचान होती थी कि भाई ये मुसलमान है नहीं तो आठ नाम तो ऐसे थे कि अल्लाह करम सब आज भी जो रावल फैमिली वो अपने रिश्तेदार है राजपूत फैमिली जो है वो अपने रिश्तेदार है बहुत सारे खैर शॉर्ट में बात निपटानी ली ये खाना तैयार है और हमको भी जलगांव जाना है एक मौत में मैं आपके बात दिमाग में डाल एक कि ये जो फैमिली से बिलोंग करते हैं इनूस पटेल साहब कि हाजी बशीर पटेल साहब दुल्हे जिले की सबसे पढ़ी लिखी फैमिली है दुल्हे जिले की सबसे पटेल लोगों में सबसे पढ़ी लिखी फैमिली है और इनके सारे भाई अल्लाह करम से सरकारी सेवा में थे बहुत सारी नौकरी में थे बहुत सारे लोग रिटायर हुए इनके भाई इंतराल हो गए उनसे बड़े अच्छे संबंध थे इनके वालद से हमारे बड़े अच्छे संबंध थे तो आज जो सर रिटायर हुए पर मुझे ऐसा लगता है कि आने वाली नस्ल में इनके बड़े बड़े बच्चे जो है और दूसरे अहदों पर जाएंगे मैंने एक बच्चे के बारे में सुना था कि यू की परीक्षा दे रहा अल्लाह ताली तुमको कामयाब करे और तुम रिटायर होने के बाद में फार्मर और मिलत की खिदमत करे दीन के हिस्से दुनिया के हिस्से जो भी है अल्लाह ताला हमारी कौम के अंदर हमारा मरतबा जो है वो नाम हमारे पहले ऐसे थे कि हम भाई के लिए पढ़े लिए में तीन तीन पीढ़ियाँ पहले नाम ऐसे थे मेरे नाना का नाम उमराव और उनके नाना का उनके अब्बा का नाम जिबरू उमराव जिबरू पाटिल पटेल भी लगाती थी पाटिल लगाती क्योंकि मेरे नाम के भी आगे पाटिल निकलता असल में मेरा भी नाम अब्दुल वाहिद गुलाम पटेल है और राजू पटेल के नाम से कुछ पहचानते इसके लिए राजू पटेल ये सारी चीज़ें आज सर के रिटायरमेंट के बाद में ये जो लोग यहाँ पर जमा हुए बिरादरी के और बिरादरी के बाहर के खास करके टीचर लोग जो जमा हुए मैं उन सब लोगों को शुक्रिया अदा करता हूँ और बिरादरी का शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं लज्जा दादा से अब्दुल रहीम पटेल जिनका नाम है किजवाड़े शर्मा जी मैं इनसे गुजारिश करूंगा कि जलगांव जिले में आपका सत्कार रखेंगे पटेल देशमुख देश पांडे दादा की तरफ से आप हमको टाइम दो आप जलगाँव इशन सबका दोनों का सत्कार दो जलगांव जलगाँवर तो इसी प्रकार का मैं अपनी बात खत्म करता हूँ और आप सबके लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह तला सर भी सेहतमंद रखे और आप पूरी सेहतमंद रखें अल्लाह ताला आपके अच्छे काम ले आप अल्लाह आपको दीन की भी और दुनिया की भी और आखिरत की भी कामयाबी दे आप ही हमारे लिए दुआ करें